अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं गुलाम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल GM सोलर एंड टेक। दोस्तों, आज हम ये चाय वाली केटल लेकर आए हैं जो कि काम नहीं कर रही, बिल्कुल भी गर्म नहीं हो रही। तो हम इसे खोल रहे हैं, खोल के इसे बनाने की कोशिश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगी। तो हमने इसे पहले तो ऊपर वाला हिस्सा इसका खोल लिया। दोस्तों देखें, आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं हम। आप बराए मेहरबानी मेरी इल्तिमास है कि हमारी वीडियो को मुकम्मल देखा करें। वीडियो पसंद आ जाए तो उसे लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उससे फ़ायदा उठा सकें। ये ऊपर वाली इसका हैंडल खोल रहे हैं हम, क्योंकि इसके अंदर बटन है ना। बटन चेक करेंगे सबसे पहला तो ये है कि अब उसका बटन चेक करेंगे। पहले हमने इसकी तार चेक कर ली, जो बाहर से लगती है तार तो बिल्कुल ठीक है। अब अगला पहलू ये है कि इसका बटन चेक करेंगे, इसलिए ये हैंडल खोल लिया हमने। हैंडल खोलने के बाद हाँ, ये देखें, इसका हम बटन चेक कर रहे हैं। बटन तो इसका ठीक है, बटन इसका बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब है इसके आगे मसला है कोई इसके थर्मोस्टेट में। तो अब थर्मोस्टेट चेक करते हैं। बटन तो ठीक है, बिल्कुल आ रहा है इधर आगे, लेकिन जब हम थर्मोस्टेट के साथ चेक करते हैं तो बटन फिर ये ठीक नहीं होता। इसका मतलब है मसला तो आगे है थर्मोस्टेट में। तो कोशिश करते हैं कि इसका थर्मोस्टेट चेक करें और उसे ठीक करने की कोशिश करते हैं। वीडियो को आप तवज्जो के साथ देखते जाएं तो इंशाअल्लाह पूरी बात आपकी समझ में आ जाएगी और आप अपना केटल ख़ुद ठीक कर सकेंगे। आपको किसी कारीगर के पास जाना नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, हमारे चैनल को पूरी तरह विज़िट करें, उसमें बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस होती हैं आपके लिए। वो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो एक दफ़ा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी पिछले वाली तमाम वीडियोस को देखें। बहुत आपके नॉलेज में इजाफ़ा होगा और आप फ़ायदा उठा सकेंगे। थर्मोस्टेट तो चेक कर लिया, अब हमें इसको अभी भी काम नहीं कर रहा, तो इसको मुकम्मल हम खोल के इसकी नीचे वाली साइड पे जो पॉइंट होता है जो गर्म करने में मदद देता है, पॉइंट वो काम नहीं कर रहा। शायद इसे खोलते हैं और फिर इसका पॉइंट चेक करेंगे कि पॉइंट में क्या मसला आ गया है। तो जब तक हम इसे खोलते हैं, शॉर्टकट हम खोल रहे हैं ताकि आपका ज़्यादा वक्त, कीमती वक्त ज़ाया ना हो। तो ये देखें, ये इसके नीचे पॉइंट है, पॉइंट इसका काम नहीं कर रहा था। तो इसके पॉइंट का कोई ज़्यादा मसला नहीं है, थोड़ा इशू होता है। वो पॉइंट ऐसे ही ठीक हो जाएगा। इसकी जो पत्ती होती है ना, वो पत्ती थोड़ी इससे दूर हो चुकी है। वो हम किसी भी स्क्रू की मदद से ये देखें, पत्ती को थोड़ा टाइट कर देंगे। ये देख, ये पत्ती को टाइट कर दिया। अब जी ये दबाने से ये पत्ती इंशाल्लाह वर्क करने लगेगी। बस इसका ये मामूली सा ही काम है, ये अच्छी तरह से देख लें आप। तो ये पत्ती को टाइट कर दिया हमने, इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगी। अभी हम दोबारा इसे चेक करते हैं, फिर इसे फिट करते हैं। ये ठीक हो गया मसला। दोस्तों, अगर आपको कोई वीडियो, अगर आप हमें कहेंगे किसी चीज़ के बारे में, तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे आपकी ख्वाहिश के मुताबिक वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। मिसाल के तौर पे आपको कोई मसला, आपकी किसी टीवी में, एलसीडी में, रिसीवर में, किसी चीज़ में कोई मसला है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कह सकते हैं। तो हम आपकी ख्वाहिश के मुताबिक वीडियो बना देंगे। वीडियो को गौर से देखें। ये देखें, वो ठीक हो चुका है। अभी ना इसको हम फिट करते हैं। फिट करने के बाद दोबारा इसे चेक करते हैं। तो दोस्तों, इससे पहले काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोज़ हम बना चुके हैं सोलर के बारे में, यूपीएस के बारे में,
पावर सप्लाई, जो आप पंखा जिससे डीसी पंखा चलाते हैं, बैटरी चार्जर वगैरह है, मोबाइल चार्जर वगैरह, मोबाइल की बेस डालना है, ऐसी बहुत सारी वीडियोस हम पहले अपलोड कर चुके हैं। तो आप हमारा चैनल को अच्छी तरह से विज़िट करें और अपनी ज़रूरत के मुताबिक वीडियो देख सकते हैं। जो भी आपका के साथ कोई मसला है उसके मुताबिक आप वीडियो देख सकेंगे। तो अभी हम इसको फिट करते हैं मुकम्मल। इसके पेच लगाने के बाद फिर चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। तो दोस्तों ये देखिए हमने इसके फिट कर, ये बिल्कुल अच्छी तरह से वर्क करने लगी। ये देखें लाइट भी इसकी ऑन हो चुकी है। तो ये नीचे से चेक करना होता है इसे कि गर्म हुई कि नहीं। तो इंशाल्लाह ये गर्म भी हो रही है, ये ठीक हो चुकी। ये हमने कस्टमर के हवाले कर दिया इसे। दोस्तों वीडियो देखने का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।